इबका तो ठंड भी बहुत हो रही है यार इबका तो बारिश भी घनी हो रही है वो यार। बट्टे बंद करवाए थे लोगों के राम जी ने तो ऐसी इतनी बारिश हो रही बस ठीक कह रहे थे हम सबका नाश हो लिया भाई नीचे की इबका तो धुंध भी ढेरी हो रही है हाँ और यार। बारिश ने तो नाश ही कर दिया सही बिल्कुल। कह रहा है यार, धुंध में भी नहीं पता चल रहा अब कौन सी किसकी सेटिंग है ना मिलन यार। यार ये बात करना पड़ गया खैर। राम राम भाई। राम भाई के हाल है? बस भाई ठीक। मैं यार मारा तो यार बारिश ने नाश कर दिया, मैं तो घनी पतली हो गई यार। यार तुम एक काम करते अच्छा भाई सारे मिलकर उसमें अगले